हेलो, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो ये पार्सल आज हमारे पास आया है, तो देखते हैं इसके अंदर आया क्या है। तो देख लीजिए, अभी हम इसको फटाफट अच्छी तरीके से ओपन कर लेते हैं। भाई ने बड़े अच्छे से पैक करके भेजा है हमें, और इसके अंदर लिखा है MI A3। और ये सेट में प्रॉब्लम ये है कि ये फ़ोन जो है ऑन नहीं हो पा रहा है, और इसका बैक पैनल भी फूटा हुआ है। तो बैक पैनल तो बाद में चेंज करेंगे। सबसे पहले हम इसके जितने भी स्क्रू है वो अच्छी तरीके से ओपन कर लेंगे। इसके बाद हम इसकी मदरबोर्ड की कंडीशन देखेंगे कि मदरबोर्ड की कंडीशन क्या है, फ़ोन बनने लायक है कि नहीं है। तो देख लीजिए, मदरबोर्ड की कंडीशन एकदम फ्रेश है, फ़ोन बन जाएगा हमारा। तो आ जाते हैं हमारे माइक्रोस्कोप स्क्रीन पे और चेक करते हैं कि फ़ोन में इसके अंदर क्या क्या प्रॉब्लम है। तो ये हमने जब इसे चार्जिंग लगा के चेक किया तो ये 0.1 ले रहा था। तो अभी हमने शील्ड वगैरह सब निकाल दी है और ग्लू भी कटिंग कर चुका है। अब इसके बाद हम इसका CPU उतारेंगे और इसके बाद रिवॉल्व करके लगाएंगे। तो आप लोग वीडियो में अंत तक के ज़रूर बने रहिए। देख लीजिए, फाइनली गाइस जो प्रोसेसर है हमारा बैठ चुका है। अब बारी आ जाती है फ़ोन टेस्टिंग की कि ये फ़ोन ऑन हुआ कि नहीं हुआ। तो अभी हम इसे फटाफट चेक करते हैं फ़ोन ऑन करके। तो देख लीजिए, फाइनली गाइस रिज़ल्ट ये रहा, जो हमारा फ़ोन है वो ऑन हो चुका है। अगर आपको भी किसी को भी कोई भी फ़ोन रिपेयर के लिए भेजना है तो स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पे आप लोग कांटेक्ट कर सकते हो। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो हमारे चैनल को लाइक ज़रूर कीजिए, और चैनल पे नए हैं तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। सब कुछ चेक कर लिया है, रिंगर, स्पीकर, माइक, पूरी टेस्टिंग कर लिए प्रॉपर। ये फ़ोन ओके हो चुका है। तो चलिए मिलेंगे हम आपसे अब नेक्स्ट वीडियो में। ओके, बाय बाय।